बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज की रेसिपी है चिकन फजीता रैप। चिकन फजीता रैप्स बनाने के लिए जो इंग्रेडिएंट्स चाहिए उसमें सबसे पहले रैपिंग के लिए ये चपातियाँ हैं। ये चपाती बनाने के लिए 1 कप ऑल पर्पस फ्लावर, हाफ कप व्हीट फ्लावर, दोनों फ्लावर्स को मिक्स करके छान लेंगे। 1/4 टीस्पून सॉल्ट, 1 लार्ज पिंच कलवंजी, 1 टेबलस्पून ऑयल। अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। हस्बे ज़रूरत पानी डालेंगे और इसकी सॉफ्ट डो बना लेंगे। तकरीबन 3/4 कप पानी यूज हुआ है और ये सॉफ्ट डो रेडी हो गई है। एक बाउल में ऑयल लगाएंगे और इसमें इस डो को रख देंगे, रेस्ट देंगे इसको तकरीबन 1 घंटा। 1 घंटा हो चुका है, डो को रेस्ट किया हुआ है। अब ये सेट हो चुकी है। अब इसकी चपाती बनाते हैं। थोड़ी सी डो लेंगे, ऐसे उसकी बॉल बनाएंगे। अब इसको बेल लेते हैं। इसको बिल्कुल बारीक बेल लिया है। तवा जो उसको मीडियम फ्लेम के ऊपर रख दिया है। अब इसको कुक कर लेते हैं। साइड चेंज करेंगे। ये दोनों तरफ से पक चुकी है। अब ये रेडी है। ऐसे ही तमाम डो की चपातियां रेडी कर ली हैं। सलाद पत्ता है। ये चिकन फजीता है। इसको बनाने के लिए 500 ग्राम बोनलेस ब्रेस्ट लेके उसको ऐसे स्ट्रिप्स की शक्ल में काट लेंगे। इसमें 1 टीस्पून रेड चिली पाउडर, हाफ टी स्पून ब्लैक पेपर, हाफ टी स्पून सॉल्ट, 1 पिंच ऑरिगेनो, 1 पिंच बेसल, 1 पिंच थाइम, 1 पिंच ड्राई पार्सले, 1 पिंच रोजमेरी, 1 टीस्पून जिंजर गार्लिक पेस्ट, 1 टेबलस्पून लेमन जूस, 1 टेबलस्पून हॉट सॉस, 1 टेबलस्पून मस्टर्ड पेस्ट, इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। ये अच्छी तरह से मिक्स हो चुका है। अब इसको कवर करके 1 घंटे के लिए रेफ्रिजरेटर में रख देंगे। चिकन की मैरिनेशन को 1 घंटा हो चुका है। अब इसको ग्रिल कर लेते हैं। लो मीडियम फ्लेम के ऊपर ग्रिल पैन रखा है। इसको ग्रीस कर लिया है। अब इसके ऊपर ये चिकन ऐसे रख देंगे। तकरीबन 3-4 मिनट के बाद इनकी साइड चेंज करेंगे। फजीता चिकन रेडी हो चुका है, टेंडर हो गया है। अब ये रेडी है। कुछ प्याज चाहिए ऐसे लच्छों की शक्ल में कटा हुआ, स्लाइसिस में कटा हुआ टमाटर, मायोनीज की ज़रूरत है और चिल्ली गार्लिक सॉस। अब इसको बनाना शुरू करते हैं। एक चपाती लेंगे, इसके ऊपर ये मायोनीज स्प्रेड करेंगे।
ये मायोनीज स्प्रेड करने के बाद इसके ऊपर सलाद पत्ता रखेंगे। इसके बाद ये फजीता चिकन जो है वो रखेंगे इसके ऊपर। इसके ऊपर अनियन डालेंगे, टमाटर डालेंगे और लास्ट में इसके ऊपर ये चिल्ली गार्लिक सॉस डाल देंगे। और इसको रैप कर देंगे। ये देखें, ऐसे ही तमाम चिकन फजीता रैप्स को रेडी कर लेंगे। चिकन फजीता रैप्स को रेडी कर लिया है, इनको सर्विंग प्लेट में शिफ्ट कर दिया है। अब ये रेडी टू सर्व है।